नो नो मैम. ऑल राइट जस्ट अ मोमेंट. ओके आई थिंक द स्क्रीन मस्ट बी विजिबल नाउ. यस मैम. So yesterday we have started with this answer, that is causes of violence, which is already done. We started with types of violence, then person who is responsible for violence, and then we have seen what are the major causes of violence, right? Types of victimizers bhi dekha tha humne. Now let us begin with the new answer, which is effects of violence. Okay, I'm just yeah. I don't know if the screen is properly visible. Readable है क्या? Read कर पाएंगे? Blur है मैम थोड़ा. Blur है ना? Okay, एक second. Just 1 minute. I'll just take the image again and I'll then share. आप लोग meanwhile please textbook purchase कर लो हाँ अभी. Okay, all right. Just a minute. There are a few students also there in the waiting room. Let me just take them all. Okay, now I'm sharing the screen through my mobile phone. Just tell me if it is visible or not. I hope the screen is visible. Yes, ma'am. Okay, so we begin with the new answer, which is effects of violence. Of course, जब violence होता है तो उसका consequences negative ही होगा, positive effect तो होगा नहीं. So let us understand what are the effects of violence and to what degree, okay, this effect is lasting, and what is the long term negative consequences of violence against women. Okay, so we'll start the answer. Arya, you are there in the session? Anybody else? Not कोई और है जो read कर सकता है तो please if you can read. I'm waiting. Students, आप में से कोई रीड करेगा? Yes, ma'am. Mental health से करूँ ma'am. Okay, आप start कर दो mental health से. Point number one is mental health. The victim may be mentally affected depending upon the type and degree of violence. For instance, in the case of abduction and rape, the effect may be severe and lifelong. It would be difficult to get over the mental trauma on account of the violence. The victim may even take extreme effect of suicide. Okay, we will start. We will. Who was reading this? बहुत अच्छे से read किया आपने. कौन थे? मैम जितेंद्र कुमार. हाँ, जितेंद्र, very nice. In case if Arya is not there in the session, you can also read. Okay. All right. So let us start with the major effects of violence against women. Point number one is saying mental effect. I think this is a long lasting effect. I think I've told you this before also. हम जब बीमार पड़ते हैं, हमें कुछ चोट लग जाती है या हम फिजिकली फिट नहीं हैं, तो हम डॉक्टर्स के पास जाके ट्रीटमेंट लेते हैं, मेडिसिन लेते हैं, इंजेक्शन लेते हैं. बट देन व्हेन कम्स टू मेंटल हेल्थ, जब हम डिप्रेशन में हैं, जब हम सैड हैं, हम किसी चीज को स्टॉप नहीं कर पा रहे अपने माइंड में, अपने थॉट्स में, वी नेवर गो टू साइकेट्रिस्ट और वी नेवर गो टू साइकोलॉजिस्ट. हमें ऐसा लगता है अगर हम साइकेट्रिस्ट के पास जाएंगे तो लोग हमें पागल समझेंगे. करेक्ट ना? मोस्ट ऑफ अस हैव दिस काइंड ऑफ थिंकिंग.
okay, which is not correct, students. Okay, if you are not mentally fine, please talk to your people. Your people means your sibling, your cousins, your friends, your teachers, your parents. Because if you're not mentally fine, you know, you probably will be blocked, okay, and you will not be able to do anything. बीट योर स्टडीज बीट योर स्पोर्ट्स कोई भी चीज जिसमें आप इंटरेस्ट रखते हो आपसे वो नहीं हो पाएगा ओके अभी हम टेक्स्ट बुक की तरफ आते हैं मेंटल इफेक्ट अगर वुमेन के ऊपर जब वॉयलेंस होता है स्पेशली इन केस ऑफ अबडक्शन एंड मर्डर ओके यानी जब किडनैप किया है और सॉरी नॉट मर्डर आई मीन रेप ओके या रेप हुआ है ओके तो उसका इफेक्ट है ना बहुत लॉन्ग लॉन्ग लास्टिंग होता है The girl might not be able to come out of that incident because it's just not a dirty incident. It is something which is, you know, which she might not be able to come out for lifelong. Okay. So, बहुत सारे cases में victim है ना even suicide commit करते हैं because mentally weak होने से जब आप situation को face नहीं करते हो तो that This is the option which is left. I think society is completely wrong. People should start talking about importance of mental health. People should start talking about, you know, society is not correct. This is not the solution to the problems. Okay. So point number one bol raha hai, mental effect. I don't know if you know this, but maine recently YouTube or Facebook pe bada popular hua tha ye popular word nahi bolungi bahut viral hua tha there was this girl Aisha jisne suicide commit kiya tha if you remember ke dekho facebook pe bahut iske bare mein bahut you know viral hua tha ye message she took a video before committing suicide dekha tha aapne wo viral case nahi yes ma'am you know she was so much mentally tortured that she had no other option but to commit suicide okay so this is what is you know the verbal violence ki shikar thi in her video she stated that how her husband was cheating on her and how her husband was abusive in the relationship and that's how she couldn't take it anymore and lastly she committed suicide okay So I think mental effect mein point number one is stating that it's a long term effect. Let us see the second one, which is physical effect. Okay, Jitendra. The victim may be affected physically as well. This is true in the case of wife battering or physical assault by in-law or others. The victim may be even become physically handicapped depending upon the degree of physical torture. Yeah, I think. मारपीट के वजह से sometimes maybe wife battering या physical assault by in-laws I don't know if you've seen मैंने बहुत सारे टीवी सीरियल्स क्राइम पेट्रोल में देखा है face एकदम swell हो जाता है okay there is sometimes you know कुछ चोट ऐसे रहते हैं जो हमेशा के लिए रह जाते हैं डिपेंडिंग अपॉन द फिजिकल टॉर्चर कुछ कभी कभी कोई इतना मार देता है कि वो हैंडीकैप हो जाती है वुमेन आई थिंक दिस इज सम वेरी रॉन्ग ओके एंड स्ट्रिक्ट लॉज होना चाहिए इन चीजों के अगेंस्ट ओके सो दैट पीपल आर अवेयर कि अगर उन्होंने ये गलती की तो क्या होगा आई एम स्टिल वेटिंग एंड वी ऑल आर स्टिल वेटिंग दैट देर शुड बी सम स्ट्रिक्ट लॉज अगेंस्ट रेप केस रेपिस्ट ओके There should be strict laws against, you know, violence being done on the women. So I think, अच्छे law होंगे, अच्छा system होगा, तो लोग डरेंगे ऐसा करने के लिए. हमारे यहाँ पे problem क्या है ना, लोगों को डर नहीं है. People are not scared. Okay. अगर वो डर नहीं है ना, तो उनकी हिम्मत बढ़ जाती है वॉयलेंस करने के लिए आई थिंक दिस इज वन ऑफ द मेजर कॉजेज ऑफ वॉयलेंस कि हमारी कंट्री में स्ट्रिक्ट लॉ रूल्स एंड रेगुलेशंस नहीं है कभी कभी तो पुलिस इवन केस रजिस्टर करने के लिए रेडी नहीं होती है क्या बोल के पता है कि ये तो आपका घरेलू मामला है ये तो पति और पत्नी के बीच का मैटर है ओके आप लोग आपस में सुलझा लो तो ऐसा अगर चलता रहेगा एफआईआर दर्ज नहीं होगा ओके जब तक एफआईआर नहीं होगा पुलिस भी एक्शन नहीं लेगी ओके तो आई थिंक देयर शुड बी स्ट्रिक्ट लॉज एनीवेज अभी हम इफेक्ट स्टडी कर रहे हैं हम नेक्स्ट आंसर में स्टडी करेंगे कि क्या करना चाहिए टू प्रिवेंट वायलेंस अगेंस्ट वुमेन लेट अस फर्स्ट कंप्लीट दिस आंसर तो इफ एक्सट्रीम इफेक्ट क्या है मेंटल इफेक्ट फिजिकल इफेक्ट नाउ लेट अस टेक द थर्ड वन दैट इज इफेक्ट ऑन हेल्थ
Okay, Jitendra. Effect on health. The health of the victim may be badly affected. The victim may not take proper food or may be even denied of proper food by in-the-law's husband and even by her own parents before marriage. The health effects may be lead to chronic disease such as tuberculosis. Also effect on health may be lead to lower efficiency at home, at workplace, if the victimized woman is employed. हाँ, अगर वो वुमेन एम्प्लॉयड है, शी इज वर्किंग, घर पे वायलेंस हो रहा है, तो वो वर्क प्लेस पे अपना 100% कॉन्सेंट्रेशन नहीं दे सकती है. इतना तो साफ है कि अगर आपके साथ जब गलत होता है ना, तो आप बहुत अफेक्टेड रहते हो, ठीक है, आप कहीं पे भी अपना 100% नहीं दे पाओगे. आपके टेक्स्ट बुक में क्या लिखा हुआ है, मेनी अ टाइम्स ऐसा होता है कि यू नो वुमेन इज नॉट गिवन द नेसेसरी नरिशमेंट एंड न्यूट्रिशियस फूड. मैं आपको अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूंगी. मैंने एक वीडियो देखा था जहाँ पे 8 साल की बच्ची से पूछा गया था कि आपके घर में आपके और आपके भाई के साथ में भेदभाव होता है, तो यू नो व्हाट शी रिप्लाइड, शी सेड, मुझे भेदभाव का मीनिंग नहीं पता, लेकिन मेरी मम्मी मुझे बादाम नहीं देती है, लेकिन भैया को बादाम देती है. और मम्मी ने ऐसा बोला है, शी डज इट बिकॉज भैया हैज टू यू नो डू हिज स्टडी, बिकम समथिंग इन लाइफ. और मम्मी ने मुझे बोला, तुझे तो क्या, तेरी शादी होनी है आगे जाकर. तो आई थिंक ऑल सच काइंड ऑफ थॉट प्रोसेस दैट प्रिवेल्स इन अवर सोसाइटी टू अ सर्टन एक्सटेंट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द सिचुएशन. It starts from the parents themselves. हम बाहर वालों को क्या कंप्लेन करें जब घर में ही differences होता है, right ना? So there's a lot of effect on health. If proper care is not taken, the women is also prone to chronic diseases such as tuberculosis. Okay, तो आपने इवन प्रीवियस आंसर में स्टडी किया था, 60% ऑफ द टाइम इट इज द वुमन वुमेन्स फैमिली हरसेल्फ हु इज यू नो डूइंग वायलेंस अगेंस्ट हर. हम जब बोलते हैं ना कि लड़कियां बाहर सेफ नहीं हैं, तो लड़कियां घर पे कहाँ पे से सेफ हैं? अगर इतना ही यू नो घर 60% ऑफ द टाइम फैमिली मेंबर्स ही वायलेंस कर रहे हैं, तो लड़कियां घर पे कहाँ सेफ हुई? करेक्ट ना स्टूडेंट्स, यस और नो? यस मैम. ओके, आई थिंक देयर इज ओनली वन बॉय इन द सेशन, व्हाट अबाउट अदर्स? बाकी लोग लेक्चर सुन रहे हो ना? Yes or no? I'll start taking the name. Mehak hai, Shah Alam hai, Nazia hai. Chat box mein mat dalo, unmute karke bolo. Divesh, Mustan, Fiza, Saima, Nasir, Sonali. Aur aaj itne kam bacche kyun hai? By the way, only 14 students out of 70 students in the division. Okay, anyways, I'll take care of that matter later on. Let us complete the answer. Next point is social effect on the victim. Okay, Jitendra, continue karlo. Social effects on the victim. The victim may be affected socially as well. For instance, in the case of rape, the victim may not be able to move freely in the society. People, especially the male chauvinists, may pass loud comments which may be difficult to bear. Even the females in the neighborhood may blame the victim rather than providing social support. I think this is a problem of the thinking or this is a problem of the thought process. See, the victim, you know, the rape victim, उसे ना रिजुवेनाइट करना चाहिए, उसे जिंदगी जीने के लिए फिर से इनकरेज करना चाहिए. लेकिन सैडली हमारी सोसाइटी में क्या होता है, रेप विक्टिम को अलग नजर से देखा जाता है. शी इज ब्लेम्ड. ओके, मेनी टाइम्स आई ऑल्सो सीन पीपल सेइंग उसने ऐसे कपड़े वेयर किए इसलिए उसका रेप हुआ. मैंने ऐसा भी सुना है कुछ लोगों को बोलते हुए, अच्छा हुआ उसके साथ ऐसा ही होना चाहिए था, ऐसे कपड़े पहन के ये टाइम पे क्यों वो बाहर निकली. I think the society needs to have you know more matured way of and logical way of looking towards things. Okay, male chauvinist yani वो लोग जो लोग खुद के मेल होने पर बड़ा गर्व महसूस करते हैं और प्राइड महसूस करते हैं. मेरे को ऐसा लगता है एवरी जेंडर डिजर्व्स टू बी रिस्पेक्टेड. ओके, एवरी जेंडर कैन हैव दिस हैव pride in who they are. Okay, including the lesbian community, the gay community.
okay, transgender community, they are also human beings. Okay, everybody deserves to have that kind of pride within themselves. लेकिन male chauvinists जो होते हैं, यानी कि वो लोग जिन्हें खुद के male होने पे बड़ा गर्व है, वो लोग पता है क्या करते हैं? They pass lewd comments, यानी कि बहुत गंदे and derogatory comments pass करते हैं, जो कि many a times लड़कियां नहीं सुन पाती. Okay, मैंने मुझसे पूछो, मैंने कितनी बार सुना है लोगों को बोलते हुए कि ये टाइम पे ऐसे कपड़े नहीं पहनने चाहिए, ऐसे कपड़े पहन के घर से बाहर नहीं जाना चाहिए, दिस इज नॉट करेक्ट, दैट इज नॉट इट. सो मेनी टाइम्स यू आर टेलिंग अ गर्ल टू डू दिस नॉट डू दैट. ये डूज एंड डोंट्स बॉयज को क्यों नहीं सिखाया जाता है? Okay, boys should be also being, you know, told to behave like a man. Okay, I think every mother should take the responsibility of raising a good son. Okay, why every time it is expected out of a daughter to behave nicely? Okay, she will do it if it's there should be equality. Even the boys should behave nicely. And for a girl, it is her choice. उसे क्या पहनना है, क्या नहीं पहनना है. ये देखो ना, textbook में लिखा हुआ है. बहुत बार ऐसा होता है, neighborhood के लोग बोलते हैं. मैंने कितनी बार सुना है, you know, neighborhood या past comments, you know, ऐसे कपड़े कैसे पहन लिया, अरे इतने शॉर्ट कपड़े कैसे, अरे इतना वेस्टर्न कपड़े कैसे पहन लिया. आई थिंक जब तक हम हमारी थिंकिंग नहीं चेंज करेंगे ना, हम कितना भी ये चीजों को पढ़ ले, समझ ले, देर इज नो पॉइंट. आई थिंक एडुकेशन अकेला ही काफी नहीं है. एडुकेशन आपको मिलने के बाद में आपको घर वालों को, आस पास के लोगों को समझाना होगा कि यू नो हम इस एरा में रहते हैं. इट इज ऑलरेडी 2021. इन फैक्ट अभी वेरी सून वी आर गोइंग टू एंटर इनटू 2022. ओके, वी नीड टू हैव अ वेरी ओपन माइंडेडनेस एंड ब्रॉड थिंकिंग. इनफ ऑफ गर्ल्स बीइंग टोल्ड व्हाट टू डू एंड व्हाट नॉट टू डू. इवन बॉयज नीड टू बी इक्वली trained in context, you know, how they should behave. Okay, moving on to the next point, which is effect on family members of the victim. All right. The family member may also be affected due to violence against women. For instance, the maltreatment by the law, in the laws, the husband can adversely affect the children if the children... Okay, I'll just take the... हाँ, अभी दिखेगा. ओके, यू कैन कंटिन्यू. Are exposed to violent behaviors in their childhood may also resort to such violent behavior in their adult life. एक्चुअली ये मैंने काफी रिलेटेबल है, काफी बार सुना है ये चीज की. मेनी टाइम्स क्या होता है पता है, घर पे जब वॉयलेंस होता है ना, तो बच्चे को देखते हैं. जैसे हम बोलते हैं ना, बच्चे घर में जो होता है वो सीख जाते हैं. अगर हम अब्यूजिव लैंग्वेज यूज करेंगे तो बच्चे भी अब्यूजिव लैंग्वेज यूज करते हैं, है ना. सिमिलरली स्टूडेंट्स, घर पे अगर वॉयलेंस होता है ना, तो बच्चे भी बहुत सीख जाते हैं. उनको क्या लगता है, अगर पप्पा कर रहे हैं और वो राइट है तो मैं भी करूंगा तो वो राइट. दिस इज व्हाट द थिंकिंग ऑफ द चाइल्ड इज. ओके, सो देयर इज अ इफेक्ट ऑन द फैमिली मेंबर्स आल्सो. बच्चों को ऐसा लगता है कि करेक्ट है वॉयलेंस करना. ओके, आपको उस दिन मैंने बोला था या नहीं आई डोंट नो, बट आई जस्ट वांट टू टेल यू, इफ यू आर यूजिंग बूट ऐप, ओके, देयर इज अ स्मॉल डॉक्यूमेंट्री मूवी कॉल्ड नटखट, ओके, स्टारिंग विद्या बालन. तो वो मूवी में क्या दिखाया है पता है, छोटे बच्चे को क्या लगता है कि उसकी फैमिली में कैसा है ना, हिज फादर एंड हिज चाचा, दैट मीन्स अंकल, दे आर वेरी मेल डोमिनेंट. ओके, तो वो लोग हमेशा घर की औरतों को यू नो काइंड ऑफ ट्रीट करना, दैट दे आर लेस. ओके, सोसाइटी में ऐसे बिहेव करना, दैट मेल होना एक बहुत बड़ा प्राइड है. ओके, तो वो छोटे से बच्चे के ऊपर भी वो असर हो जाता है. ओके, वो भी वैसे ही बन जाता है लाइक हिज फादर. ओके, ही आल्सो डज लाइक व्हाट हिज फादर डज. वो क्या करता है पता है, एक सेकेंड, देयर इज समवन वेटिंग. हाँ, तो व्हाट द चाइल्ड डज इज, यू नो, वो घर पे जैसे देखता है ना, वो स्कूल में भी जाके वैसे ही करता है. क्लास में लड़कियों को आंसर नहीं करने देगा, लड़कियों को मारेगा, यू नो, और उसे लगता है वो करेक्ट है. उसे क्यों ऐसा लगता है वो करेक्ट है, बिकॉज घर में ऐसा हो रहा है. उसे लग रहा है जब पप्पा कर सकते तो मैं क्यों नहीं कर सकता, राइट. सो दिस इज द नेक्स्ट इफेक्ट ऑफ
violence and the family members of the victim. Now let us see the next point, which is the last one, effect on the society. Okay. Violence against a woman may have adverse effect on the society. For instance, in several cases where there is violence against women, such as rape or murder, then there are civil disturbance in the area, which can adversely affect the peaceful atmosphere in the village or area. हाँ, कौन चाहता है ऐसे जगह पे रहना जहाँ पे आसपास वायलेंस हो रहा हो, नेबरहुड में, बाजू के घर में रोज मारपीट हो रही है ना. इट डिस्ट्रॉयज अ पीस, है ना, इट डिस्ट्रॉयज अ पीस. इट आल्सो क्रिएट्स अ वेरी नेगेटिव एटमॉस्फियर. तो आई थिंक दिस इज द नेक्स्ट वन. इट अफेक्ट्स द सोसाइटी एट लार्ज. ओके ओके इफ देयर इज नो डाउट इन द आंसर वी मूव अहेड. ऐसा कुछ जो आपको नहीं समझा गाइस, you can tell me something which you did not understood from the answer. Okay, I'll just take the image of the next. I hope the answer is simple, students. Yes, ma'am. Did I go very fast or something? I don't think so, but still I'm asking you. Since the answer is very simple, I'm not going too much into detail because I've already discussed kiya hai that effect is, you know, there are so many effects which are long lasting. Main aapko kyunki ye answer yahan pe hai main bolna chahti hu, aap mein se pata nahi kitno ke sath aisa hua hoga shayad se ki aapne childhood mein you know parents ne mara hoga, there is childhood abuse that might have happened. ओके, गालियां दी होगी किसी ने आपको, करेक्ट ट्रीट नहीं किया होगा. स्टूडेंट्स, उसका ये मतलब नहीं है कि आप ऐसे बन जाओ. ओके, बहुत सारे लोग हैं ना जस्टिफाई करने की कोशिश करते हैं, मेरे साथ ऐसा हुआ ना इसलिए मैं आगे जाके ऐसे करूंगा, कि मैं भी जब एडल्ट हो जाऊंगा मैं भी ऐसे करूंगा. आई थिंक इट इज नॉट जस्टिफाइड. ऑफकोर्स आपके साथ जो बचपन में हुआ होगा इज नॉट करेक्ट. ओके, अगर आपको किसी ने मारा है, किसी ने अब्यूज किया है, व्हेन यू वर अ स्मॉल लिटिल किड, इट इज नॉट करेक्ट. Okay, but that does not mean that, you know, you become a wrong or a bad person. Okay, so before I start with the next answer, I just want to tell you one thing. Choice है ना आपके पास में ही होता है हमेशा. Okay, और choices एक तो एक रास्ता होगा जो बहुत difficult होगा और एक रास्ता होगा जो बहुत simple होगा. हम हमेशा क्या करते हैं students, हम simple रास्ता चुनते हैं. What we do is we take a easy way out. Okay, वो रास्ता चुनते हैं जो बहुत आसान है. और मैं आपको बिल्कुल आई थिंक आप भी एग्री करोगे, करेक्ट करना बहुत डिफिकल्ट है, रॉन्ग करना बहुत आसान है. ओके, सो आई जस्ट वांट यू टू यू नो चूज द डिफिकल्ट रोड. ओके, डू व्हाट इज राइट. ओके, नॉट व्हाट इज रॉन्ग. ओके, सो वी मूव ऑन टू द नेक्स्ट आंसर, व्हिच इज स्टेप्स टू प्रिवेंट द वायलेंस अगेंस्ट वुमेन. क्या किया जा सकता है जिससे कि आप वायलेंस को प्रिवेंट कर सको. एट द फर्स्ट प्लेस तो होना ही नहीं चाहिए, लेकिन फिर भी प्रिवेंशन यानी कि होना ही नहीं चाहिए. तो क्या कर सकते हैं दैट यू नो देयर इज नो वायलेंस अगेंस्ट वुमेन. पॉइंट नंबर वन इज स्टेटिंग. ओके, आप रीड करेंगे पॉइंट नंबर वन. द गवर्नमेंट शुड इफेक्टिवली एनफोर्स लॉज द प्रोटेक्ट वुमेन फ्रॉम डिस्क्रिमिनेशन एंड वायलेंस इंक्लूडिंग वर्बल अब्यूज रेप एक्सेट्रा. I think, as I said you before also, strict laws, rules and regulations बनना चाहिए. Government should, I feel, किसी भी देश का अगर आपको development नापना है, if you want to scale the development of a nation, दो चीज देखनी होगी. पहले तो ये कि वहाँ की आप वहाँ पे लोग औरतों को कैसे treat करते हैं, second वहाँ पे animals को कैसे treat करते हैं, है ना. तो सिंस गवर्नमेंट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर द डेवलपमेंट ऑफ अ नेशन, आई थिंक गवर्नमेंट शुड स्ट्रिक्टली टेक इनटू अकाउंट, शुड स्ट्रिक्टली एनफोर्स लॉज दैट यू नो दैट विल हेल्प अ वुमेन. ओके, एंड देर शुड बी नो डिस्क्रिमिनेशन अगेंस्ट द वुमेन. स्ट्रिक्ट लॉज अगेंस्ट वर्बल अब्यूज एंड रेप केसेस. ओके, एक बार देखे तो देखो बात सीवियर पनिशमेंट किसी रेपिस्ट को, फिर देखो क्या होता है, कितने केसेस कम होंगे. ये लोगों को डर लगेगा ना कि ऐसा किया तो मेरे साथ ये हो सकता है, राइट. सो आई थिंक देर आर सो मेनी अदर कंट्रीज विच आर हैविंग वेरी स्ट्रिक्ट लॉज अगेंस्ट रेप केसेस. इंडिया ऑल्सो शुड डू समथिंग लाइक दैट.
Okay, let us see point number two. The government should provide women with access to legal representation and opportunities to pursue justice against perpetrators of violence through the formal legal system. Of course, yes. I think bolte na sarkari vakil, someone who is going to talk, okay, on behalf of the government should towards towards supporting the women. Aisa legal system hona chahiye. Sabse pehle na legal system ko simplify karo. लड़कियों को मालूम ही नहीं है कि कंप्लेन करना कैसा है, वुमेन को पता ही नहीं है कि क्या प्रोसीजर है, तो इतना डिफिकल्ट प्रोसीजर है, इतना लेंथी प्रोसीजर है, आप माइन्यूटली पूछते हो कितने मिनट क्या हुआ, ये डॉक्यूमेंट वो डॉक्यूमेंट. आई थिंक लीगल प्रोसीजर को सिंप्लीफाई करो. ओके, औरतों को हेल्प करो कि ना वो इतना डिफिकल्ट मत करो कि इंसान को कंप्लेन करने को ही गिव अप कर दे कि अरे कंप्लेन करने का ही प्रोसीजर इतना बड़ा है. दैट शुड नॉट हैपन. यू शुड एनकरेज वुमेन टू यू नो पुट अ कंप्लेन अगेंस्ट एनीथिंग रॉन्ग दैट इज हैपेंड अगेंस्ट हर. ओके, लेकिन हमारे लीगल सिस्टम कैसा है, इतना कॉम्प्लेक्स है कि लड़कियां जाती भी है ना कंप्लेन करने के लिए, वो इतना लंबा प्रोसीजर सुन के वो डर जाती है, फिर शी डजंट कंप्लेन. दैट शुड नॉट हैपन. गवर्नमेंट शुड सिंप्लीफाई the legal proceedings, okay, in favor of the woman. Okay, she should be encouraged to put a complaint. In fact, हमारे यहाँ पे क्या होता है, आप FIR करने जाओ तो पुलिस आपको बहुत मस्का मारेगी कि अरे आप आपस में निपटा लो, आपस में सॉल्व कर लो, क्योंकि अगर FIR हो गया ना तो पुलिस को अभी देखना ही पड़ेगा. ओके, सो बहुत टाइम ऐसा होता है कि पुलिस खुद बोलती है कि आपके घर का मैटर है, आप लोग आपस में सॉल्व कर लो. ओके, विच इज नॉट करेक्ट. You should in fact encourage women to, you know, put up a complaint against anything that is wrong happening to her. Okay, all the girls in the session, please don't tolerate anything wrong. Why only girls, even boys? Okay, kuch bhi aapke saath galat ho raha hai na, tolerate mat karo. Aap tolerate karte ho to jo aapke against galat kar raha hai usse encouragement milta hai. Okay, don't do that. Okay, stop tolerating things which are not correct. Okay, students, on that note, I think I'll end the session here for today. Okay, and we continue in the next class. All right. I hope the attendance is good in the next class. All right. You all have a nice day ahead. I see you soon. Take care. Bye-bye. Bye, ma'am. Bye. We will continue this answer in the next class. Okay, ma'am.